सुनना लोग ध्यान से, पूरा देख लो, कुछ भी नहीं है। इधर स्टेशन है, ट्रेन है, मालगाड़ी है, पूरा स्पाइट। पर ये आवाज़ सुनो लो ध्यान से। कमेंट में बताना लोग कि ये किस चीज़ की आवाज़ है, या फिर कौन सा जानवर ऐसा आवाज़ निकाल रहा है, जानवर या कीड़ा, मुझे नहीं पता। पर आवाज़ सुनो लोग, कितना तेज़ है।